नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं संजीवनी हेल्थ सॉल्यूशन। आज के इस टॉपिक में हम बताने वाले हैं कि एमडीआर टीबी। आप बहुत सारे लोगों ने हमें यह क्वेश्चन किया है या रिक्वेस्ट किया है कि सर हम जब दवा खाते हैं एमडीआर टीबी में, जब आप दवा खाते हैं तो बहुत सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं, उन सारे साइड इफेक्ट को कैसे हम ओवरकम कर सकते हैं, कैसे कम कर सकते हैं। दोस्तों, एमडीआर टीबी तो आप जानते हैं कि हमारा जो टीबी का फर्स्ट लाइन ड्रग होता है वह अगर किसी भी वजह से रेजिस्टेंट हो चुका होता है तब वह रिफाम्पिसिन और आइसोनियाजाइड रेजिस्टेंट हो चुका होता है, तब उसे हम एमडीआर कहते हैं, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट कहते हैं। उस कंडीशन में मुझे दो तरह का रेजिमेन चलता है, शॉर्टर रेजिमेन चलता है, लॉन्गर रेजिमेन चलता है। यह दोनों शॉर्टर रेजिमेन का 9 महीने का कोर्स होता है और लॉन्गर रेजिमेन का 18 महीने का कोर्स होता है। किसी किसी व्यक्ति को 2 महीने या 3 महीने का एक्सटेंशन भी मिलता है जब उनके फॉलोअप टेस्ट में कोई एक रिपोर्ट पॉजिटिव आता है तो वह हम जब जांच कराते रहते हैं उस दौरान अगर किसी व्यक्ति को पॉजिटिव आता है तो चिंता करने की बात नहीं है, उन्हें 2 से 3 महीने का एक्सटेंशन डोज और दिया जाता है ताकि वह 100% ठीक हो सके। दोस्तों, बहुत सारे हमारे एमडीआर टीबी के व्यूअर हैं जिनका यह कंप्लेन था कि सर हम जब दवा खाते हैं तो मुझे सांस फूलने लगती है। सांस फूलना, विंटर का सीजन आ गया है, इस विंटर के सीजन में आपको खांसी भी होने का चांस होता है। बहुत सारे लोगों को खांसी हो रहा है, बहुत सारे लोगों को सांस फूल रहा है। ये दोनों प्रॉब्लम के लिए मैं आज इस सॉल्यूशन को लेकर आया हूं। आप इसका उपयोग करेंगे तो आप 100% अपने इन दोनों प्रॉब्लम को ठीक कर सकेंगे। दोस्तों, खांसी का होना आम बात हो सकता है क्योंकि अभी विंटर का सीजन है, इसमें जनरल व्यक्ति को भी खांसी होता है। तो हम कभी यह नहीं समझेंगे कि हमारी बीमारी बढ़ रही है इसके कारण वो खांसी हो रही है। हो सकता है कि सीजनल खांसी हो, वह 2, 4, 5 दिन 10 दिन में वो खुद ब खुद चला जाएगा। उसके लिए हम बहुत ज्यादा, चूंकि हम ऑलरेडी बहुत सारे दवा खा चुके होते हैं या खाते रह चुके होते हैं, तो मुझे और भी दवा का डोज देना हमारे शरीर पे मेरे ख्याल से उतना ज्यादा अच्छा नहीं है। इसलिए कुछ हमें नेचुरोपैथ के रूप में बहुत सारे ऐसे हर्ब्स होते हैं, उसका इस्तेमाल करके हम अपने खांसी के प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो खांसी के प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अगर आपको कफ नहीं आ रहा है, सिर्फ ड्राई कफ है, यानी कि आपको बलगम नहीं आ रहा है, सिर्फ सूखा खांसी है, तो उस कंडीशन में आप 2-3 चीज कर सकते हैं। एमडीआर टीबी का दवा खा रहे हैं, इसके बाद भी खांसी हो रही है, बलगम भी आ रही हो सकती है या फिर ड्राई भी हो सकता है। आप दोनों के केस में आपको खांसी अगर है तो नेचुरोपैथ के 2, 3, 4 ऐसे इंग्रेडिएंट है जिसको आप अगर खाना स्टार्ट कर देते हैं, 1-2 दिन ही खाएंगे तो आपको खांसी बिल्कुल 100% चली जाएगी। पहला चीज है लौंग, दूसरा चीज है गोलकी और तीसरा चीज है कुलेंजन। दोस्तों, आप जानते होंगे कुलेंजन एक तरह का, जिस तरह से हमारा अदरक होता है उस तरह से ही कुलेंजन भी होता है। कुलेंजन आप जनरली जड़ी बूटी की दुकान पर जाकर के 10 रुपए का ले लेंगे तो हो सकता है कि आपको 100 ग्राम के आसपास दे देगा, तो उतना नहीं लेना है। 10 रुपए का अगर ले लेते हैं तो मात्र छोटा सा पीस उसमें से काट लेना है। आप चाकू के माध्यम से उसे काट सकते हैं या फिर आप गोलकी का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप गोलकी, लौंग और कुलेंजन, यह तीनों को छोटा छोटा पीस, यानी कि 2 पीस हम गोलकी, 2 पीस या 1 पीस लौंग और छोटा सा टुकड़ा हमारा कुलेंजन, यह तीनों को अपने मुंह में रखना है। किस समय? जब ज्यादा खांसी होता है तब। जनरली किसी किसी व्यक्ति को ज्यादा खांसी होता है, दिन भर खांसी होता है, तो दिन भर में 2 बार 3 बार भी रख सकते हैं। लेकिन अगर किसी किसी को शाम में अगर उन्हें ज्यादा होता है तो उसमें कुलेंजन का छोटा पीस, गोलकी और लौंग, यह तीनों चीज अपने मुंह में रख लेते हैं। उसे चबाना नहीं है, सिर्फ मुंह में रखे रहना है। थोड़ा थोड़ा सा उसमें से रस निकलता रहेगा और उसे सिर्फ चूसते रहना है। थोड़ा सा अटपटा लगता है, थोड़ा सा तीखा लगता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, वह हमें 1 से 2 दिन होते होते खांसी को ठीक कर देता है। कुलेंजन का थोड़ा सा साइड इफेक्ट क्या है कि हमारे मुंह का जो, जिस तरह से आप देखते हैं कि मुंह आ जाता है, नहीं तो कोई भी चीज जैसे तीखा चीज खाते हैं या बहुत ज्यादा मसालेदार चीज खाते हैं तो और ज्यादा तीखा लगने लगता है। तो कुलेंजन की वजह से हो सकता है कि यह हो, लेकिन वह 1 दिन में ठीक हो जाता है, दूसरे दिन से ठीक हो जाता है। तो हम कुलेंजन का इस्तेमाल करेंगे तो उसका साइड इफेक्ट ये हो सकता है, लेकिन हमारे खांसी को वह 100% ठीक कर देगा। अब रह गई बात सांस फूलने की। तो दोस्तों, वैसे व्यक्ति जिनको एमडीआर का दवा चल रहा है तो हो सकता है उनके एक्सरे में उनका जो प्रॉब्लम है वह ज्यादा है, जिस कारण जितना मात्रा में उन्हें ऑक्सीजन चाहिए उतना मात्रा में उन्हें लंग्स में ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। तो उस कंडीशन में अगर हम दिन में है तो किसी फैल जगह पर, यानी कि खुला जगह पे चले जाएंगे, वहां पर
ताजा हवा लेंगे, सांस लेंगे तो हमें वह प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके बाद भी अगर शाम में है और रात में होता है ज्यादा, अगर दम फूलने लगता है, सांस फूलने लगता है, तो आप एक इनहेलर का उपयोग जरूर करें। इनहेलर के रूप में बाजार में बहुत सारे इनहेलर हैं जिसका आप उपयोग कर सकते हैं, लेकिन आप किसी भी मेडिकल शॉप पे जाएंगे, बोलेंगे कि हमें सांस ज्यादा फूलता है, किसी इनहेलर को दे दें, तो आप इनहेलर अगर ले लेते हैं तो तुरंत वह सांस फूलने के प्रॉब्लम को ठीक कर देगा। दोस्तों, हमें एमडीआर की टीबी जो दवा खा रहे हैं वह तो खाना जरूरी है और उसका कुछ कुछ साइड इफेक्ट होता है, लेकिन किसी भी दवा में ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है जिससे आपको सांस फूलने का प्रॉब्लम हो। मेरे ख्याल से आप समझ रहे होंगे कि सांस फूलने का प्रॉब्लम किसी भी दवा में ऐसा साइड इफेक्ट नहीं है। वह सिर्फ आपके लंग्स का कितना कैपेसिटी है और आप सांस लेने के दौरान कितना ऑक्सीजन ले रहे हैं, उसके वजह से सांस फूलने लगता है। तो इसको हम किसी भी तरह का इनहेलर से हम उसको ठीक कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। जब तक हमें दवा चल रही है, जब हमें सांस का प्रॉब्लम हो रहा है, तो मुश्किल से 1 से 2 इनहेलर आप अगर पूरे 18 महीने या 9 महीने में ले लेते हैं तो आपका काम निकल जाएगा और आप इसी साइड इफेक्ट को जो समझ रहे हैं उससे आप बच सकेंगे। आप अगर एमडीआर का दवा खा रहे हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम हो रहा है यह कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हम कोशिश करते हैं ही नहीं बल्कि 100% सभी का जवाब भी देते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अगर चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि भविष्य में आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।